हेलो दोस्तों, तो आज हम पढ़ने वाले हैं कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम। सीवीएस इज ए ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम ऑफ बॉडी विच इंक्लूड हेल्थ एंड ब्लड वेसल्स। इसमें पहला पढ़ेंगे हम हार्ट की डिटेल देखें। हार्ट एक मस्कुलर ऑर्गन है जो मेडिस्टिनम स्पेस बिटवीन लंग्स में सिचुएटेड होता है। वेट होता है इसका एडल्ट में 300 ग्राम, एडल्ट मेल में, और एडल्ट फीमेल में होता है 250 ग्राम। इसकी शेप होती है कौन से लाइक क्लोज फर्स्ट, बंद मुट्ठी के समान। इसकी साइज होती है 12 × 9 × 6 सेंटीमीटर। इसकी लोकेशन होती है लगभग 2/3 भाग स्टर्नम से लेफ्ट में तथा 1/3 भाग स्टर्नम से राइट में होता है। अपेक्स ऑफ हार्ट का इंफीरियर पॉइंटेड एंड जो लेफ्ट वेंट्रिकल के टिप से बनता है वह डायफ्राम पर रेस्ट करता है। यह फिफ्थ लेफ्ट इंटरकोस्टल स्पेस के मिड क्लेविकुलर लाइन 7 to 9 सेंटीमीटर फ्रॉम स्टर्नम में सिचुएटेड होता है। बेस ऑफ हार्ट लेफ्ट आर्ट्रियम से बना हार्ट का सुपीरियर बोर्ड पार्ट जो सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में सिचुएटेड होता है। लेयर ऑफ हार्ट वाल और स्ट्रक्चर ऑफ हार्ट वाल इज कंसिस्टिंग ऑफ 3 लेयर्स। इसमें पहली है पेरिकार्डियम। इसको देखेंगे हम। यह हार्ट की आउटर मोस्ट लेयर होती है जो 2 पार्ट से बनी होती है। पहली है फाइब्रस पेरिकार्डियम। यह टंग इनहेलास्टिक कनेक्टिव टिश्यू से बनी होती है। यह हार्ट को अत्यधिक स्ट्रेचिंग से प्रोटेक्ट करती है तथा हार्ट को प्रोटेक्शन व एंश्योर करती है। यह बड़ी ब्लड वेसल की ट्यूनिका एडवेंटिशिया से कंटिन्यूटी होती है। बी है सिरस पेरिकार्डियम। यह सिरस मेम्ब्रेन की डबल लेयर से बनी होती है। सिरस मेम्ब्रेन सिंपल सीक्वेंस एपिथेलियम से बनी होती है जिसे मेसोथेलियम कहते हैं। आउटर लेयर को पेराइटल पेरिडियम तथा इनर लेयर को विसरल पेरिकार्डियम कहते हैं। विसरल पेरिकार्डियम को एपिकार्डियम भी कहते हैं। दोनों लेयर्स के बीच का स्पेस सिरस फ्लूइड की अल्प मात्रा में भरा होता है जिसे पेरिकार्डियल फ्लूइड कहते हैं। हार्ट के कॉन्ट्रैक्शन के दौरान पेरिकार्डियल फ्लूइड दोनों मेम्ब्रेन्स के बीच में फ्रिक्शन को रोकता है। पेरिकार्डियम में पेरिकार्डियल फ्लूइड या ब्लड के एक्सेसिव सिक्रेशन से पेरिकार्डियम में प्रेशर बढ़ने को कार्डियक टैम्पोनेट कहते हैं जो डिस्टॉल के समय हार्ट की फीलिंग में बाधा डालता है। कार्डियक टैम्पोनेट एक सीरियस कार्डियम होता है कंडीशन होती है क्योंकि यह हार्ट को कंप्रेस कर देती है। पेरिकार्डियल कैविटी में एक्सेस पेरिकार्डियल फ्लूइड को रिमूव करना पेरिकार्डियोसेंटेसिस कहलाता है। सेकंड है मायोकार्डियम। फर्स्ट था पेरिकार्डियम, सेकंड है मायोकार्डियम। यह हार्ट वाल की मिडिल लेयर होती है जो कार्डियक मसल से बनी होती है। यह हार्ट वाल का अधिकांश भाग लगभग 95% बनाती है। यह लेयर हार्ट की पंपिंग एक्शन के लिए रेस्पॉन्सिबल होती है। हार्ट मसल्स इनवॉलंटरी तथा स्ट्रेन नेचर की होती है। हार्ट मसल इनवॉलंटरी तथा स्ट्रेन नेचर की होती है। देर आर 3 टाइप ऑफ मसल फाइबर इन हार्ट। एग्जाम्पल मसल फॉर कॉन्ट्रैक्शन ऑफ हार्ट इम्पल्स के जनरेशन के लिए मसल जैसे पेसमेकर ऐसे नोड पेसमेकर सेल कॉल्ड पी वेव। इम्पल्स के कंडीशन के लिए मसल जैसे एवी नोड एवी बंडल ब्रांच पुरकिंज फाइबर इत्यादि। बगल वाली
एडजेसेंट मसल फाइबर्स की मेम्ब्रेन आपस में फ्यूज होकर एक थ्रो स्ट्रक्चर बनाती है जिसे इंट्राक्लेटेड डिस्क कहते हैं। इंट्राक्लेटेड डिस्क माइक्रोस्कोप में स्ट्रेट जैसी दिखती है। यह कार्डियक मसल को स्ट्राइड मसल्स कहते हैं। इंट्राक्लेटेड डिस्क पर सेल के बीच में मिनट पोर्स होते हैं जो इंट्रासेल्युलर कम्युनिकेशन के लिए पाथवे प्रोवाइड करते हैं, जिन्हें गैप जंक्शन कहते हैं। गैप जंक्शन के द्वारा आयंस का फ्री मूवमेंट होने से एक फाइबर के दूसरे फाइबर तक इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी के रैपिड कंडक्शन में हेल्प मिलती है। थर्ड है एंडोकार्डियम लेयर। इट इज़ द इनर मोस्ट लेयर ऑफ हार्ट वॉल। यह स्क्वेमस एपिथेलियम की सिंगल लेयर से बनी होती है जिसे एंडोथेलियम के नाम से जाना जाता है। यह ब्लड तथा हार्ट वॉल के बीच में फ्रिक्शन को रोकने के लिए हार्ट चैम्बर्स को स्मूथ लाइनिंग प्रदान करती है। अब पढ़ेंगे हम हार्ट चैम्बर्स ऑफ हार्ट। इसके 4 चैम्बर्स होते हैं। तो सुपीरियर चैम्बर्स को आर्टेरिया एंट्री हॉल तथा 2 इंफीरियर चैम्बर को वेंट्रिकल ए लिटिल बेली कहते हैं। फर्स्ट है राइट आर्ट्रियम। एवरेज थिकनेस होती है इसकी 2 से 3 mm। यह चैम्बर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को 3 वेन जैसे एसवीसी, आईवीसी तथा कोरोनरी साइनस से प्राप्त करता है। प्रत्येक आर्ट्रियम के एंटीरियर सरफेस पर एक व्रिकलैंड पाउच लाइक स्ट्रक्चर होती है जिसे ऑरिकल्स कहते हैं, जो आर्टेरिया ब्लड होल्डिंग कैपेसिटी को बढ़ाती है। हार्ट के आर्ट्रियम के लिए ऑरिकल एक अप्रचलित टर्म है। राइट आर्ट्रियम तथा लेफ्ट आर्ट्रियम एक सेप्टम द्वारा सेपरेटेड होते हैं जिसे इंटर आर्ट्रियल सेप्टम कहते हैं। इंटर आर्ट्रियल सेप्टम में एक ओवर शेप्ड डिप्रेशन होता है जिसे फोसा ओवेलाई कहते हैं। फोसा ओवेलाई फोरामेन ओवल का अवशेषी भाग है। फोरामेन ओवल फीटल हार्ट के इंटर आर्ट्रियल सेप्टम में पाए जाने वाली एक टेम्पोररी ओपनिंग होती है जो प्राय डिलीवरी के तुरंत बाद क्लोज हो जाती है। ट्राइकस्पिड वाल के द्वारा ब्लड राइट आर्ट्रियम से राइट वेंट्रिकल में चला जाता है। राइट वेंट्रिकल सेकंड है। एवरेज थिकनेस होती है इसकी 4 से 5 mm। ट्राइकस्पिड वाल के कप्स टेंडन लाइक कॉर्ड, जिन्हें कॉर्ड टेंडिन्स कहते हैं, से जुड़े होते हैं। कॉर्ड टेंडिनीज पैपिलरी मसल से जुड़े होते हैं। पैपिलरी मसल के कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन से एवी वाल्व्स क्लोज तथा ओपन होते हैं। राइट वेंट्रिकल से लेफ्ट वेंट्रिकल इंटरवेंट्रिकल सेप्टम के द्वारा सेपरेटेड होता है। पल्मोनरी वाल्व के द्वारा ब्लड राइट वेंट्रिकल से पल्मोनरी आर्टरी में जाता है। पल्मोनरी आर्टरी के द्वारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ऑक्सीजनेशन के लिए राइट वेंट्रिकल से लंग्स में जाता है। पल्मोनरी ट्रंक आर्टरी ही ब्लड में केवल एक आर्टरी होती है जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को ले जाती है। थर्ड है लेफ्ट आर्ट्रियम। सेम थिकनेस होती है इसकी एज वेल एज राइट आर्ट्रियम की 2 से 3 mm। लेफ्ट आर्ट्रियम फॉर्म बेस ऑफ हार्ट। यह 4 पल्मोनरी वेन द्वारा लंग से ऑक्सीजनेटेड ब्लड को रिसीव करता है। पल्मोनरी वेन ही ब्लड में केवल एक वेन होती है जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड को लाती है। बाइकस्पिड वॉल्व, इसको मिट्रल वॉल्व भी कहा जाता है, के द्वारा ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकल में चला जाता है। फोर्थ है लेफ्ट वेंट्रिकल थिकनेस चैम्बर। एवरेज थिकनेस 10 से 15 mm होती है इसकी। इट फॉर्म्स अपेक्स ऑफ द हार्ट। राइट वेंट्रिकल की तरह ही लेफ्ट वेंट्रिकल में भी कॉर्ड्स, टेंडिनीज तथा पैपिलरी मसल होती है जो मिट्रल वाल्व के कप से अटैच होती है। एओर्टिक वाल्व के माध्यम से ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकल से बॉडी की लार्जेस्ट आर्टरी
असेंडिंग आयोटा में चला जाता है। फीटल लाइफ के दौरान लंग्स के नॉन फंक्शनिंग होने से एक टेम्पोररी ब्लड वेसल द्वारा ब्लड पल्मोनरी ट्रंक से आयोटा में जाता है, जिसे डक्टस आर्टेरियस कहते हैं। जन्म के तुरंत बाद डक्टस आर्टेरियस सामान्य क्लोज हो जाता है तथा एक अवशेष रिमेनेंट रह जाता है, जिसे लिगामेंटम आर्टियम कहते हैं। डक्टस आर्टेरियस का फिजियोलॉजिकल क्लोजर जन्म के तुरंत बाद व एनाटॉमिकल क्लोज कुछ दिनों बाद होता है। थिकनेस ऑफ मायोकार्डियम। फंक्शन के आधार पर प्रत्येक 4 चैम्बर के मायोकार्डियम की थिकनेस डिफरेंस होती है। आर्टरिया की वॉल थिन होती है क्योंकि यह नियरेस्ट वेंट्रिकल में ही ब्लड को डिलीवर करता है। लेफ्ट वेंट्रिकल की मायोकार्डियम राइट वेंट्रिकल से थिकनेस होती है क्योंकि लेफ्ट वेंट्रिकल ब्लड को संपूर्ण बॉडी में पंप करता है, इसलिए। अब है हार्ट वाल्व्स। हार्ट वाल्व्स ब्लड के वन वे फ्लो को एंश्योर करते तथा ब्लड के बैक फ्लो को रोकते हैं। मिट्रल वाल्व इट कंसिस्ट 2 कप्स के अलावा अन्य सभी वाल्व्स में 3 कप्स होते हैं। वाल्व्स डेंस कनेक्टिव टिश्यू के बने होते हैं तथा एंडोकार्डियम से कनेक्ट होते हैं। वेना केवा व राइट आर्ट्रियम और पल्मोनरी वेन व लेफ्ट आर्ट्रियम के जंक्शन पर वेव नहीं होते हैं। देयर आर 4 वाल्व इन द हार्ट, 2 सेमिलुनार वाल्व्स और 2 आर्ट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व्स। सेमिलुनार वाल्व्स एसएल वाल्व कहते हैं। एरोटिक वाल्व बिटवीन ग्रेट aorta एंड लेफ्ट वेंट्रिकल। पल्मोनरी वाल्व बिटवीन पल्मोनरी ट्रंक एंड राइट वेंट्रिकल। सेमिलुनार वाल्व वेंट्रिकल डिस्टोल के दौरान वेंट्रिकल्स में ब्लड के बैक फ्लो होने से रोकते हैं। सेकंड है 2 एंट्रीवेंट्रिकल वेलर एवी वाल्व। ट्राइकस्पिड वाल्व और राइट एवी वाल्व बिटवीन राइट आर्टरियम एंड राइट वेंट्रिकल। लेफ्ट एवी वाल्व और बाइकस्पिड वाल्व मोर वेंट्रिकल वाल्व बिटवीन लेफ्ट आर्टरियम एंड लेफ्ट वेंट्रिकल। एवी वाल्व वेंट्रिकुलर सिस्टोल के दौरान आयोटा में ब्लड के बैक फ्लो होने से रोकते हैं। पैथोलॉजी ऑफ वाल्व्स। स्टेनोसिस ऑफ वाल्व्स। हार्ट वाल्व के फुली ओपन होने में फेल्यूर होना स्टेनोसिस हार्डनिंग कहलाता है। इनसफिशियंसी ऑफ और इनकम्पिटेंसी फेल्यूर ऑफ हार्ट वाल्व टू क्लोज कंप्लीटली। मिट्रल वाल्व प्रोलैप्स्ड MVP कॉन्ट्रैक्शन के दौरान मिट्रल वाल्व के एक या दोनों कप्स का लेफ्ट आर्टरियम में प्रोट्रूशन होना। रूमेटिक हार्ट डिजीज। स्ट्रेप्टोकोकल इन्फेक्शन के कारण पैदा होने वाली एंटीबॉडीज के कारण हार्ट वेव विशेष रूप से मिट्रल वेव तथा एरोटिक वेव का डैमेज होना। लोकेशन ऑफ हार्ट वाल्व्स एंड अस्कल्टेशन साइट। पहला है पल्मोनरी वाल्व। इसकी लोकेशन होती है लेफ्ट 3rd रिब में। अस्कल्टेशन लेफ्ट 2nd इंटरकोस्टल स्पेस क्लोज टू स्टर्नम। सेकंड है एओर्टिक वाल्व। इसकी लोकेशन होती है 3rd ICS एट स्टर्नम। अस्कल्टेशन राइट 2nd ICS क्लोज टू स्टर्नम। थर्ड है बाइकस्पिड वाल्व और मिट्रल वाल्व। इसकी लोकेशन होती है लेफ्ट 4th रिब। अस्कल्टेशन होता है इसका लेफ्ट 5th ICS बिलो निप्पल सेम एज अपेक्स बीट। ट्राइकस्पिड वाल्व। इसकी लोकेशन है राइट 4th ICS। अस्कल्टेशन लेफ्ट 5th ICS नियर जिम्फोइड प्रोसेस। कोरोनरी सर्कुलेशन। हार्ट की मायोकार्डियल 2 कोरोनरी आर्टरी राइट एंड लेफ्ट द्वारा सप्लाई होती है। दीज आर ब्रांच ऑफ असेंडिंग एओर्टा। असेंडिंग एओर्टा की ब्रांच। इसकी 2 ब्रांच होती है, लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी और राइट कोरोनरी आर्टरी। लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी 2 भागों में है, एंटीरियर इंटरवेंट्रिकुलर ब्रांच और लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग आर्टरी, और सेकंड है सरकमफ्लेक्स ब्रांच।
ये वाली सप्लाई आर्टरी वाल ऑफ बोथ वेंट्रिकल्स करती है और ये वाल ऑफ लेफ्ट आर्ट्रियम एंड वेंट्रिकल को सप्लाई करती है। और राइट कॉर्नरी आर्टरी की भी दो है, पोस्टीरियर इंटर वेंट्रिकुलर ब्रांच और राइट मार्जिनल ब्रांच। ये सप्लाई करती है पोस्टीरियर वाल ऑफ बोथ वेंट्रिकल्स को और ये करती है राइट वेंट्रिकल को। एनास्टोमोसिस की प्रेजेंस के कारण यदि मायोकार्डियम की एक ब्लड वेसल्स ब्लॉक्ड हो जाती है तो वह एरिया दूसरी ब्लड वेसल द्वारा सप्लाई हो जाता है, जिसे कोलेक्ट्रल सर्कुलेशन कहते हैं। एक्शन सिस्टम हार्ट में पाए जाने वाली स्पेशलाइज्ड अथवा मॉडिफाइड कार्डियक मसल फाइबर जो इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेज को प्रोड्यूस करते हैं तथा संपूर्ण हार्ट में कंडक्ट करते हैं। लगभग 1% कार्डियक मसल्स ऑटोरिदमिक फाइबर्स बनकर कंडक्शन सिस्टम बनाती है। बॉडी में ऐसे नोड से पैदा इम्पल्सेज स्पेशलाइज्ड कंडक्टिव सिस्टम द्वारा सभी कार्डियक मसल्स में ट्रांसमिट होती है। गैप जंक्शन एक प्रकार के परमिएबल जंक्शन है जो आयन के मायोकार्डियम में फ्री मूवमेंट को अलाउ करते हैं। पार्ट ऑफ कंडक्शन सिस्टम पहला है साइनोआर्ट्रियल नोड, ऐसे नोड। ऐसे नोड राइट आर्ट्रियम की वालों में सुपीरियर वेना केवा की ओपनिंग के जस्ट नीचे कार्डियक मसल सेल का एक स्पेशलाइज्ड ग्रुप होता है। ऐसे नोड को हार्ट का नेचुरल पेसमेकर भी कहते हैं क्योंकि यह इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेज या हार्ट बीट को शुरुआत करता है। ऐसे नोड इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेज को 60 से 100 टाइम पर मिनट की रेट पर जनरेट करता है तथा यह एएनएस के सिंपैथेटिक व पैरासिम्पैथेटिक पार्ट द्वारा कंट्रोल होता है। ऐसे नोड से उत्पन्न होने वाली इम्पल्सेज गैप जंक्शन के द्वारा दोनों आर्ट्रियम में फैलकर आर्ट्रियल सिस्टोल करती हैं जिसे ईसीजी में पी वेव के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। ऐसे नोड से उत्पन्न होने वाली इम्पल्सेज इंटरनोडल फाइबर द्वारा एवी नोड तक भी पहुंचती है। रेस्ट के दौरान एएनएस के पैरासिम्पैथेटिक डिवीजन से एसिटाइल कोलिन रिलीज होने से ऐसे नोड पर पैसिंग इफेक्ट के स्लो होने के कारण हार्ट रेट कम हो जाती है। स्ट्रेस या एक्साइटमेंट के दौरान एएनएस के सिंपैथेटिक डिवीजन से एपिनेफ्रिन व नॉर एपिनेफ्रिन रिलीज होने से ऐसे नोड के पैसिंग इफेक्ट के फास्टर होने से हार्ट रेट बढ़ जाती है। सेकंड है एट्रियोवेंट्रिकल नोड्स, एवी नोड। एवी नोड राइट आर्टी वेंट्रिकुलर वेव के पास लोअर इंटर आर्ट्रियल सेप्टम में स्थित होता है। एवी नोड का स्टिमुलेशन ऐसे नोड से उत्पन्न इम्पल्सेज द्वारा होता है। यह इम्पल्सेज इंटरमोडल फाइबर द्वारा एवी नोड तक पहुंचती है। यदि ऐसे नोड डैमेज हो जाए तो एवी नोड भी लगभग 40 से 60 बीपीएम की दर से स्वयं इम्पल्सेज उत्पन्न कर सकता है। थर्ड है एवी बंडल और बंडल ऑफ हिज। इसमें होता है हिज विल्हेल्म जेआर जर्मन फिजिशियन के द्वारा दिया गया है। एवी बंडल का स्टिमुलेशन एवी नोड से प्राप्त इम्पल्सेज से होता है। हार्ट में केवल एवी बंडल ही मात्र पैलेस है जिसके द्वारा आर्ट्रियम का इलेक्ट्रिकल चार्ज वेंट्रिकल में प्रवेश करता है। फोर्थ है राइट एंड लेफ्ट बंडल ब्रांच। इंटरवेंट्रिकुलर सिस्टम सेप्टम में प्रवेश करने के बाद एवी बंडल राइट और लेफ्ट बंडल ब्रांच में विभक्त होकर इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम के द्वारा इम्पल्सेज को हार्ट के अपेक्स तक ले जाता है। इट टर्मिनेट्स इन द पुरकिंजे फाइबर। फिफ्थ है पुरकिंजे फाइबर। पुरकिंजे फाइबर कंडक्शन स्टैंड्स का एक विस्तृत जाल डिफ्यूजन नेटवर्क होता है जो वेंट्रिकुलर एंडोकार्डियम के नीचे स्थित होता है। यह इम्पल्स को हार्ट के अपेक्स के ऊपर की ओर दोनों वेंट्रिकल्स की शेष संपूर्ण मायोकार्डियल मसल्स तक ले जाते हैं।
इससे वेंट्रिकुलर सिस्टोल होता है तथा ईसीजी में इसे ओआरएस कॉम्प्लेक्स के रूप में भी प्रदर्शित किया जाता है। इट फॉर्म द लास्ट पार्ट ऑफ द कार्डियक कंडक्शन सिस्टम। इट आल्सो कैन जनरेट इम्पल्स एट द रेट ऑफ 20 to 40 bpm। हार्ट ब्लॉक। हार्ट के कंडक्शन सिस्टम से इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेज के नॉर्मल ट्रांसमिशन में इंटरफेरेंस होता है। टाइप बेस्ड ऑन एरिया अफेक्टेड, एसएन ब्लॉक, एवी ब्लॉक। फेल्यूर ऑफ इम्पल्सेज ट्रांसमिशन फ्रॉम एसएन नोड टू एवी नोड। एवी ब्लॉक, ब्लॉक फ्रॉम एवी नोड टू वेंट्रिकल्स। अब है हार्ट साउंड। हार्ट साउंड आर प्रोड्यूस्ड बाय क्लोजिंग ऑफ हार्ट वाल्व। प्रत्येक कार्डियक साइकिल के दौरान 4 हार्ट साउंड होते हैं, लेकिन नॉर्मल हार्ट में ऑर्डिनरी स्टेथोस्कोप के द्वारा केवल फर्स्ट और सेकंड साउंड ही सुनाई देता है। फर्स्ट व सेकंड हार्ट साउंड को क्लासिकल हार्ट साउंड या नॉर्मल हार्ट साउंड भी कहते हैं। फर्स्ट है S1। यह वेंट्रिकुलर सिस्टोल से के शुरुआत में दोनों एवी वाल्व्स के क्लोजर होने से पैदा होती है। इसकी ड्यूरेशन होती है 0.10 टू 0.17 सेकेंड। द फर्स्ट साउंड कॉल्ड लब, पहले साउंड को लब बोला जाता है। सेकेंड साउंड S2, ये वेंट्रिकुलर डिस्टोल की शुरुआत में दोनों सिमिलर एसएल वाल्व्स के क्लोजर होने से पैदा होता है। इसका ड्यूरेशन होता है 0.10 से 0.14 सेकेंड का, और इसका सेकंड साउंड को नाम डब साउंड से जानते हैं। हार्ट मर्मर और कार्डियक मर्मर्स और कार्डियक ब्रीड, एक एबनॉर्मल हार्ट साउंड जैसे क्लिकिंग, रसिंग अथवा गार्गलिंग नॉइस जो नॉर्मल हार्ट साउंड के पहले, बीच में तथा बाद में सुनाई देता है। इसके कारण वाल्व डिजीज, स्टेनोसिस, इनकॉम्पिटेंस, सेप्टल डिफेक्ट तथा वेस्कुलर डिफेक्ट PDA होते हैं। थर्ड साउंड है S3। थर्ड हार्ट साउंड आल्सो कॉल्ड वेंट्रिकुलर गलोप। यह वेंट्रिकुलर फीलिंग के दौरान ब्लड के रसिंग से होता है। यह हार्ट फेल्यूर व वाल्वुलर रिगर्जिटेशन जैसे कंडीशन में वेंट्रिकुलर वाल्व के वाइब्रेशन से भी पैदा होती है। थर्ड साउंड इज नॉर्मल बिलो 30 ईयर ऑफ एज। फोर्थ साउंड है इट इज अवेलेबल ओनली इन पैथोलॉजिकल कंडीशन। यदि वेंट्रिकुलर फिलिंग में रेजिस्टेंस हो तो यह आर्टियल सिस्टोल के दौरान पैदा होती है। इट आल्सो कॉल्ड फिजियोलॉजिकल आर्टियल साउंड और एट्रियल गलोप। अब है कार्डियक साइकिल। एक हार्ट बीट के दौरान होने वाली सभी इवेंट्स को कार्डियक साइकिल कहते हैं। कार्डियक साइकिल में आर्ट्रियम के सिस्टोल तथा डायस्टोल और वेंट्रिकल्स के सिस्टोल तथा डायस्टोल सम्मिलित होते हैं। सिस्टोल का अभिप्राय कॉन्ट्रैक्शन तथा डायस्टोल का अभिप्राय रिलैक्सेशन से होता है। जब हार्ट रेट 72 बीट्स प्रति मिनट हो तो कंप्लीट कार्डियक साइकिल में 0.8 सेकंड का टाइम लगता है। इसमें से 0.4 सेकेंड डायस्टोल व 0.4 सेकेंड सिस्टोल, 0.3 सेकेंड वेंट्रिकुलर सिस्टोल व 0.1 सेकेंड आर्टियल सिस्टोल से होता है। ये इसको बताया गया है सारणी के द्वारा। कार्डियक साइकिल आर्टियल 0.8 सेकेंड और वेंट्रिकुलर 0.8 सेकेंड। इनको सिस्टोल 0.1 सेकेंड और डायस्टोल 0.7 सेकेंड। सिस्टोल वेंट्रिकुलर में 0.3 सेकेंड और डायस्टोल 0.5 सेकेंड द्वारा प्रदर्शित किया गया। इस तरीके से इस प्रकार हमने हार्ट में पढ़ा इसकी लेयर, स्ट्रक्चर, चैम्बर्स और हार्ट वेव्स, असेंडिंग एओर्टा, कंडक्शन सिस्टम, हार्ट साउंड और कार्डियक साइकिल। थैंक यू गाइज, वॉच फॉर दिस वीडियो। चैनल को सब्सक्राइब करो एंड वीडियो को लाइक करो। बने रहिए हमारे साथ। नेक्स्ट वीडियो हम पढ़ने वाले हैं इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम ECG।